माशाल्लाह से ये पेयर जो है भरपूर फीडिंग करवाने लग गया। कल इसको हम बॉक्स वगैरह लगा देंगे इंशाल्लाह, तो ताकि ये ब्रीड के लिए रेडी हो जाए। माशाल्लाह से अभी आज 1 अगस्त है, तो मौसम बेहतर हुआ है, तो ये फीडिंग कराना शुरू हो गए माशाल्लाह। पेयर 10 पेयर अल्हम्दुलिल्लाह इससे फीड करवाना शुरू कर दिया, तो इंशाल्लाह इसको बॉक्स लगाते हैं फिर ब्रीड करते हैं।